सरफराज मोटा, सरफराज सरफराज मोटा तबलीग भेजा तारिक जमील के साथ इस दफा। अरे ये पाकिस्तानी फैंस अपने कप्तान को क्या बोल रही हैं? दरअसल पाकिस्तान के कप्तान को बीच मैदान पर ही काफ़ी शर्मनाक स्थिति का सामना करना पड़ा। पाक टीम के खिलाड़ियों की फ़िटनेस से पाकिस्तानी फैंस बहुत नाराज़ हैं, खासकर कप्तान सरफराज अहमद की फ़िटनेस से। भारत के खिलाफ रविवार को खेले गए आईसीसी वर्ल्ड कप मैच में 89 रनों से हार के बाद पाकिस्तानी कप्तान सरफराज अहमद को फैंस के गुस्से का शिकार होना पड़ा। इस हार के बाद सभी पाकिस्तानी खिलाड़ियों को घेरा गया, लेकिन पाकिस्तान के कप्तान को बीच मैदान पर ही काफ़ी शर्मनाक स्थिति का सामना करना पड़ा। पाक टीम के खिलाड़ियों की फ़िटनेस से पाकिस्तानी फैंस बहुत नाराज़ हैं, खासकर कप्तान सरफराज अहमद की फ़िटनेस से। फैंस इतने खफा थे कि उन्होंने भारत के खिलाफ मैच हारने के तुरंत बाद बीच मैदान में ही पाकिस्तानी कप्तान की फजीहत कर दी। पाकिस्तानी फैंस का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वह पाक कप्तान सरफराज अहमद को मोटा मोटा सरफराज कहकर पुकार रहे हैं। आइए देखते हैं यह वीडियो। सरफराज मोटा, सरफराज सरफराज मोटा तबलीग भेजा तारिक जमील के साथ इस दफा। फारिग है तू, आजा दाढ़ी रख ला एक और बड़ी तारिक जमील को आ जा, तारिक जमील को इसको उठा ले, तबलीग में ले जा। सरफराज और दूसरा को क्या नाम है? वो तारिक जमील को भेजो, इसको उठा ले तबलीग में सारे। और टॉस जीत के बैटिंग क्यों हमारे देती है? शाहीन बकर को छोड़ो, बाकी सारे उठा लो। इन्होंने इमरान खान की नहीं सुनी ना, अपने पीएम की भी नहीं सुनते, तो क्या करें यार।